Amit Shah Ji, Honorable Minister of Home Affairs and Cooperation, Government of India. देवियों और सज्जनों, आज हमारे साथ फिक्की के 94वें AGM में जुड़े हैं माननीय मंत्री महोदय श्री अमित शाह जी. हम उनका इस मंच पर हार्दिक अभिनंदन करते हैं. वी ऑल्सो हैव विथ अस ऑन स्टेज श्री उदय शंकर, प्रेसिडेंट फिक्की, श्री संजीव मेहता, प्रेसिडेंट इलेक्ट फिक्की, डॉक्टर संगीता रेड्डी, इमीडिएट पास्ट प्रेसिडेंट फिक्की, एंड श्री शुभ्रकांत बंडा, वाइस प्रेसिडेंट फिक्की. वंस अगेन अ वेरी वार्म वेलकम टू ऑनरेबल मिनिस्टर एंड एस्टीम्ड डिग्निटरीज ऑन द डेस. लेडीज एंड जेंटलमैन, वी विल नाउ बिगिन विद वेलकमिंग ऑनरेबल मिनिस्टर श्री अमित शाह जी विद अ ट्रेडिशनल फिक्की वेलकम, विच इज़ अ प्रेजेंटेशन of the FICCI Green Certificate, requesting Shri Uday Shankar to kindly present Honorable Minister Shri Amit Shah Ji with the Green Certificate. A thicket of trees shall be planted in the name of Honorable Minister at Hangul's Dachigam National Park in Kashmir in India. Thank you. Ladies and gentlemen, the Indian economy has a huge potential which can be leveraged effectively through appropriate policy planning, design and strategy. FICCI and the India Office of Konrad Adenauer Foundation has prepared a publication bringing together the best minds to lay out a strategy for new India beyond 75. Requesting once again Shri Uday Shankar to kindly present this publication to Honorable Minister Shri Amit Shah Ji. Thank you. Honorable Minister, we would like to share with you that in the current situation, we have many speakers and participants who are joining us virtually for this 94th edition of the AGM of FICCI. May I now request Mr. Uday Shankar to kindly make his opening remarks and welcome address. नमस्कार, गुड मॉर्निंग. सबसे पहले माननीय गृहमंत्री श्री अमित भाई शाह जी को हमारे बीच आने के लिए धन्यवाद, और फिक्की की तरफ से आपका सादर अभिनंदन. लेडीज एंड जेंटलमैन, आई वेलकम यू ऑल टू द 94th एनुअल General Meeting and Annual Convention of the Federation of Indian Chambers of Commerce. For us, it's a true privilege and honor to have Sri Amit Shah Ji amidst us today. Thank you, sir, for gracing the occasion. As well as we all know, Honorable Amit Shah Ji has been at the forefront in carrying forward Honorable Prime Minister Narendra Modi's vision of creating a new India. His understanding of the pulse of this country, his passion and charisma are unmatched, and his untiring enthusiasm and commitment to get things done sets him apart from most other political leaders, not just in this country, but anywhere in the world. The vision set out by the Honorable Prime Minister for India's prosperity and leadership over the next 25 years, the Amrit Kal period, has made our dreams bigger. The theme for today's annual convention is India Beyond 75. This was chosen with this very thought. We at FICCI believe that the future belongs to India, and our collaborative efforts will make it possible. When I took over the reins of FICCI last year, COVID clouds appeared to be retreating. There was a sense of optimism, and economic recovery was expected to gain momentum. None of us knew this was the calm before the storm. The loss of lives from the second COVID wave has been irreparable. However, we have been successful in steering the economy back to shores. Business confidence is currently on a high, and consumer demand is also picking up pace. This, of course, has been possible due to the timely vaccination and improved mobility. And I would like to personally thank Honorable Home Minister for a critical role that he played in managing policy and emergency relief
during the darkest days earlier this year. The all-round development initiatives of the government are transforming India, and each step is bringing us closer to an Atmanirbhar Bharat. The scale, speed, and range of reforms is unmatched in history. Harnessing technology for greater transparency, improved competitiveness, and an enhanced efficiency have been the hallmark of multiple reforms that we have seen over the last 7 years. Alongside the foundation for a stronger economy, we have seen significant improvement in national security. India has transformed its internal security apparatus to deal with threats to safety of India and its citizens within the country, across the length and breadth of this country. The action-oriented approach of the government, be it the focus on development of border areas or ensuring a safe ecosystem for the citizens, especially women, through the Safe City Project, or the initiatives taken towards curbing cybercrime, or ensuring swift and aid in times of calamities, is truly commendable. A desired growth is one that comes with secure environment, greater employment, reduced inequalities, greater empowerment, and enhanced ease of living. Today, living in India is not about survival anymore, but about thriving. Today, priorities are not about fulfillment of needs, but about fulfillment of aspirations. Industry has been and will continue to be an important partner in meeting these priorities. One of the immediate priorities, to my mind, is sustaining economic recovery, sir. The new variants of COVID pose a risk, and we must be adequately prepared. Our vaccination drive has been progressing well. Maintaining this momentum is very critical, and we are confident that under your guidance, we will maintain the momentum. We must now prioritize vaccination of children as well as consider booster shots. Preventive screening and testing measures at scale are equally important. Ensuring preparedness of our healthcare system is undoubtedly a priority today. At the same time, we urge the center to ensure a uniform policy is followed across the country, especially at all entry points. Knee-jerk reactions at state, city, or even municipal levels will have a cascading effect on the economy. Sir, you are not just the Home Minister of this country, but along with the Prime Minister, you've been a key driving force of the economic reform agenda of the country. Our growth numbers for the first two quarters have been really encouraging. We must strive towards a sustained annual growth of over 8% for coming years as well. The growth engine would require firing up on all cylinders, consumption, exports, as well as investments. FICCI has some suggestions in this regard. Very briefly, with your permission, I'd like to outline them. First, our MSME ecosystem needs to be strengthened. Providing them access to credit, markets, and technology will be critical in enabling them to scale up and integrate into the global supply chains. A review of NPA classification norms for MSMEs, expansion of credit limits under the CGTMSE, and creation of an exclusive export facilitation center are some areas that can be taken up on priority, sir. Second, India's startup ecosystem has huge potential. India should consider setting up an innovation city, which will not only attract and support homegrown startups, but also global startups. A mix of fiscal incentives and regulatory relaxations will offer them a competitive edge. Currently, a large part of capital in startups is coming from abroad. A diversified funding from domestic sector, including corporates and domestic financial institutions, may be encouraged. Third, the investments needed to double the size of our economy entail a mammoth amount of capital. While the newly constituted National Bank for Financing Infrastructure and Development will play a key role, access to other long-term capital sources is equally important. The bond market requires greater promotion. For this, there is a need to enhance limits and range for insurance companies and allowing them to invest in all investment-grade corporate bonds. Fourth, our journey towards self-reliance cannot be complete until India becomes energy independent. The transition to clean energy, as envisioned by the Honorable Prime Minister, is absolutely critical. We fully support and are committed to work with the government to meet the net zero emission target committed in the Glasgow Climate Change Conference. India can be a global hub for green hydrogen production and export,
creating sector-wise roadmaps along with time-bound incentives, targets and policy support to unlock the demand along with incentivizing research and development would be critical. Fifth, the government must consider facilitating adoption of green technology through tax incentives. Concessional tax rate of 15% could be extended to companies investing in green technology. Next, the ease of doing business, sir, can be further enhanced by reviewing the regulatory framework. Many sectors continue to be overregulated. Rationalization of multiple regulators in areas like biotech, pharma, and education is desirable. Regulatory impact assessment and stakeholder consultation may also be undertaken to evaluate the cost of trade-off between revenue generation and overall growth and competitive sectors. A periodic review of new rules and regulations can be ensured by having a sunset clause. While these are some of the key economic issues, sir, that merit governments and your attention, I would also like to talk about internal security. As we all know, our police force is a key spoke in maintaining the law and order situation in the country. However, the stark reality is that they are overburdened, and I know your personal thoughts on this, that you're concerned about it and you want to bring in reforms. The government is cognizant of this under your leadership and has been undertaking a structured police modernization initiative. And that is very encouraging. Two bills related to setting up of a Raksha Shakti University and Forensic Science University have also been passed last year. I'm sure these will help in bridging the existing gaps and will chart the way for our police workforce to be among the best in the world. In closing, Honorable Home Minister, I would like to say that the government, the industry, the people of this country all have a shared vision for India's future. The idea of Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas, Sabka Prayas will help us take India to the path of prosperity. Together we can and we will make India the land of paradise and we have always dreamt of. With that, once again, I thank you for gracing the annual general meeting and conclave of FICCI, sir. And may I now request you to address this gathering and share your thoughts with us. Thank you very much. मेरे साथ मंच पर उपस्थित श्री संजीव मेहता जी नव निर्वाचित अध्यक्ष फिक्की श्री उदय शंकर जी श्री सुभ्रांत पंडा जी डॉक्टर संगीता रेड्डी जी और इस सभागार और वर्चुअल माध्यम से जुड़े हुए सारे भाई और बहनों पत्रकार मित्रों आज सबसे पहले मैं फिक्की का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं कि आप सब से बात करने के लिए मुझे यहां उपस्थित रहने के लिए निमंत्रित किया है आज ये एनुअल जनरल मीटिंग जो हो रही है बहुत महत्वपूर्ण जनचर पर हो रही है दो दृष्टि से एक तो पूरा विश्व कोरोना से धीरे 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 बाहर आकर आर्थिक गतिविधियां बढ़ रही है आर्थिक नीतियां भी बदल रही है और आर्थिक जगत की रिक्वायरमेंट भी अपने आप में अलग प्रकार से नए नए शेप ले रही है और दूसरा ये आजादी का अमृत महोत्सव जो पूरा देश मना रहा है इसका वर्ष है इस पर मैं बाद में बात करूंगा मगर मैं जिस मंच पर खड़ा हूं वो बहुत महत्वपूर्ण मंच है और मेरे जैसे व्यक्ति के लिए इसलिए महत्वपूर्ण है कि फिक्की की स्थापना की प्रेरणा स्वयं महात्मा गांधी ने दी थी और उनके इनिशिएटिव पर उनके विचार पर फिक्की की स्थापना हुई थी एक ऐसा संगठन है जिसने स्वतंत्रता संग्राम भी देखा है आजादी के बाद भारत जब विकास के रास्ते पर ताल कदम मिला रहा था विश्व के साथ वो समय भी देखा है और आज सबसे तेजी से बढ़ रही अर्थव्यवस्था का हिस्सा भी और इसमें बहुत बड़ा योगदान करने का सौभाग्य भी फिक्की को मिला है तो आप सब लोग जो फिक्की से जुड़े हुए हो मैं इसलिए याद कराना चाहता हूं
कि 1927 से लेकर आज तक फिक्की का जो कंट्रीब्यूशन है देश के विकास में, अब मौका आया है कि उसको कई गुना बढ़ाकर सार्थक तरीके से देश के विकास को आगे बढ़ाने के लिए आप लोग आगे आए और नए नए क्षेत्र को आप भी छुए। मित्रों, आज आजादी के 75वें साल के मौके पर मैं यहाँ हूँ। देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने इसको आजादी के अमृत वर्ष के रूप में मनाने का फैसला लिया। देश को आजाद हुए 75 साल हुए और 75 साल की यात्रा हमने बहुत गौरवमय तरीके से पारित की। अनेक विध दिक्कतों के बावजूद हमारे देश में लोकतंत्र की जड़ें गहरी हुई, लोकतंत्र गांव तक पहुंचा है और हर व्यक्ति को लोकतंत्र के साथ जीने का एक प्रकार से अपने आप का आपको तैयार भी कर लिया है। दुनिया में कई सारे परिवर्तन हमने देखे हैं, हमारे देश में भी कई सारे परिवर्तन देखे, मगर कई कोई भी देश ऐसा नहीं है जिसमें भारत जितना स्मूथ परिवर्तन कभी भी हुआ हो, इतनी विविधताओं के साथ, इतने अलग अलग सामाजिक परिवेश के साथ। तो एक प्रकार से हमने लोकतंत्र को अपनाया है और लोकतंत्र को हमने हमारा स्वभाव बनाया है और 75 साल की यात्रा में अनेक क्षेत्र में भारत ने प्रगति भी बहुत की है और इसलिए आजादी का अमृत महोत्सव का ये साल हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। देश के प्रधानमंत्री मोदी जी ने पूरे देश के सामने 75 से 100 जब आजादी की शताब्दी मनाई जा रही होगी तब देश कहां पर खड़ा होगा, शिक्षा के क्षेत्र में कहां खड़ा होगा, R&D के क्षेत्र में कहां होगा, हमारी आर्थिक गतिविधियों के क्षेत्र में कहां होगा, हम क्या अचीव करेंगे, सुरक्षा के क्षेत्र में कहां होगा, आंतरिक सुरक्षा के क्षेत्र में क्या होगा, इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में क्या होगा, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में क्या होगा, अंतरिक्ष के क्षेत्र में क्या होगा, ढेर सारे क्षेत्र के अंदर 75 साल से 100 साल की यात्रा को अमृत काल के नाम से हम जाने और इसके लिए संकल्पबद्ध हो, ये देश के सामने विचार श्री नरेंद्र मोदी जी ने रखा है। तो आजादी का अमृत महोत्सव का साल संकल्प लेने का साल है और अमृत महोत्सव से शताब्दी तक का 25 वर्ष का कालखंड वो संकल्प को सिद्धि की ओर ले जाने का समय है और मैं मानता हूँ फिक्की में भी इन्हाउ से चर्चा करनी चाहिए कि देश का उद्योग जगत ये 25 साल के अंदर कहां से कहां हम पहुंचाएंगे और इसको इसके लिए अभी क्या संकल्प लेने हैं और संकल्प को सिद्ध करने के लिए हमारा रोड मैप क्या होगा, हमारा कंट्रीब्यूशन क्या होगा और अलग अलग राज्य में बने हुए संगठनों को जोड़कर एक दिशा में हम कैसे काम करेंगे। कर लेते हैं तो मैं मानता हूं कि शताब्दी के साल में जो भी आपकी एनुअल जनरल मीटिंग होगी इसमें बड़े संतोष के साथ एनुअल जनरल मीटिंग होगी कि 1927 में स्थापना हुआ है संगठन, जब देश की आजादी की शताब्दी हो रही है तब हम कहां पहुंचेंगे। जैसे उदय शंकर जी ने बताया, हमारे देश की कई सारी समस्या, उसमें से एक समस्या आबादी भी है। जब तक हम MSME को स्ट्रेंथ नहीं देते, MSME को बढ़ावा नहीं देते, हम रोजगारी को एड्रेस नहीं कर सकते। इस प्रकार की कई समस्याओं को हम संकल्प के रूप में ले और 25 साल में इसको सॉल्व करने की दिशा में आगे बढ़े, इसका एक रोड मैप बनाए। R&D भी एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है आज की स्थिति में, R&D में बढ़ावा होना चाहिए, आत्मनिर्भर भारत का भी लक्ष्य रखना चाहिए और आत्मनिर्भर भारत का लक्ष्य तभी सिद्ध हो सकता है जब फिक्की जैसे संगठन आगे आए और नीतियों को प्रभावित करने के लिए, नीतियों के अंदर सुझाव देने के लिए और नीतियों को समय अनुकूल बनाने के लिए आप लोग इनिशिएटिव लें, क्योंकि फिक्की एक ऐसा मंच है जहां नीति बनाने वाले भी आते हैं और नीतियां जिनके लिए बनती है वो भी आते हैं। एक ऐसा मीटिंग पॉइंट है जहां से सार्थक नीतियां बनने की शुरुआत होती है। तो मैं मानता हूं आजादी के अमृत वर्ष के उपलक्ष्य पर फिक्की भी कुछ अपने संकल्प तय करे और इसकी सिद्धि के लिए एक रोड मैप बनाए। मित्र, आज हम कोरोना के बाद यहाँ पर
इस अंतर पर जब देश खड़ा है, तब मैं बहुत स्पष्ट रूप से मानता हूं कि 25 या 50 साल के बाद दुनिया का दुनिया में जब कालखंडों के बारे में चर्चा होगी, समय के बारे में चर्चा होगी, तो प्री कोरोना और पोस्ट कोरोना इस प्रकार से ही चर्चा होगी। और पोस्ट कोरोना कालखंड की अब शुरुआत हो रही है, बहुत महत्वपूर्ण विषय। और मैं इसलिए मानता हूं कि मोदी जी ने जिस प्रकार से कोरोना को सामने की लड़ाई का नेतृत्व किया है, पूरे विश्व भर में हम आज इतना कह सकते हैं कि कोरोना वायरस जब आया तब विश्व के पंडितों की जो कल्पना थी, जो हेल्थ सेक्टर में काम करने वाले सारे लोग भारत का क्या होगा सोचते थे, इससे बहुत अच्छे तरीके से हम बाहर आए हैं और नाइस तरीके से बाहर आए हैं और कम से कम नुकसान के साथ बाहर आए हैं। और ये बहुत बड़ी उपलब्धि है ऐसा मैं मानता हूँ। मित्रों, ये देश आजादी के 75 साल में 17 लोकसभा के चुनाव हुए, 22 सरकारें बनी और दो बार नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में पूर्ण बहुमत की सरकार इस देश ने मोदी जी को देश चलाने का मौका दिया, भारतीय जनता पार्टी को देश चलाने का मौका दिया है। और एक माने में अभी अभी मोदी जी 20 साल से राज्य के मुख्यमंत्री और देश के प्रधानमंत्री, इस प्रकार से 20 साल से देश के सामने एक प्रशासक के रूप में है। और इनकी 20 साल की जो यात्रा है, मैं मानता हूं इसको कोई भी विद्यार्थी के रूप में स्टडी करेगा तो वो निश्चित मानेगा कि 20 साल भारत के विकास के लिए बहुत अहम रहे हैं और उसमें मोदी जी का योगदान भी बहुत अहम रहा है। मैं आज फिर से एक बार आपको 2014 में ले जाना चाहता हूं, क्योंकि मैं कोई परिस्थिति से भागने के लिए नहीं ले जा रहा। अगर परिस्थिति का आकलन करना है तो जब उन्होंने शुरू किया 7 साल के पहले, तब क्या स्थिति थी वो हमारे ध्यान पर होना चाहिए, क्योंकि इसका असेसमेंट की परफॉर्मेंस कैसा है, विरासत में क्या मिला है, वो बेस क्या मिला है, वो बहुत जरूरी है। इसलिए मैं ले जाना चाहता हूँ 2014 में, 30 साल से देश ने पूर्ण बहुमत की सरकार नहीं देखी थी, डिसिसिव सरकार नहीं देखी थी। एक सरकार ऐसी थी जिसको सभी लोग मानते थे, हम सभी लोग, मैं तो खैर मानता ही था क्योंकि मैं ऑपोजिशन में था, आप लोग भी मानते थे कि इस सरकार को पॉलिसी पैरालिसिस हो गया है, इन्वेस्टमेंट करने वालों का भरोसा उठ गया था, क्रॉनिक कैपिटलिज्म एकदम चरम सीमा पर था, महंगाई की दर आसमान को छू रही थी, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में कहीं पर भी हमारा दूर दूर तक किसी प्रकार का स्थान ऊपर आने की सवाल ही नहीं था, बैंकिंग प्रणाली पूरी चरमराई हुई थी और इसके साथ साथ 12 लाख करोड़ के घपले घोटाले भ्रष्टाचार पूरी व्यवस्था चरमरा गई थी, देश की जनता को सरकार पर भरोसा नहीं था। लोकतंत्र में बहुत जरूरी है, सरकार का कार्यकाल 5 साल का होता है, संवैधानिक आयुष्य 5 साल का होता है, परंतु जब सरकार लोगों का भरोसा खो देती है तब सरकार की आत्मा नहीं रहती है। और जिस सरकार की आत्मा नहीं होती है वो सरकार फैसले नहीं ले सकती है, वो सरकार परिवर्तन नहीं कर सकती। इस प्रकार की सरकार 10 साल चलने के बाद 30 साल के बाद पहली बार पूर्ण बहुमत की सरकार मिली, मोदी जी पर भरोसा किया और मोदी जी ने देश की धुरा को संभाला। इसको आज 7 साल और 7 साल के अंदर हम बिल्कुल विश्वास के साथ कर, हमारे क्रिटिक सरकार के क्रिटिक लोगों को भी यह स्वीकार करना पड़ेगा कि 7 साल में बहुत परिवर्तन आया। कम से कम सरकार पर कोई भी करप्शन का आरोप नहीं लगा है। हो सकता है फैसला गलत हो, कई बार लिए जाते हैं, सैकड़ों फैसले होते हैं, कोई फैसला गलत भी हो, मगर नियत गलत है ऐसा कोई नहीं कह सकता। फैसला लेने का कारण गलत था, बुनियाद गलत थी, हमारी नियत गलत थी, ऐसा कोई नहीं। हर एक क्षेत्र में, चाहे सुरक्षा का क्षेत्र हो, बाह्य सुरक्षा का हो, आंतरिक सुरक्षा का हो, इकोनॉमी के अंदर सुधार करने हो, रिफॉर्म्स करने हो, ढेर सारे क्षेत्र, नई एजुकेशन पॉलिसी लेकर आना हो, रोजगारी के लिए नई पॉलिसी लेकर आना हो, हर क्षेत्र के अंदर एक स्टेक होल्डर के साथ पर्याप्त कंसल्टेशन के बाद नई नीतियां बनी है और एक के एक बाद एक नीतियां बनने के कारण अब देश के अंदर एक नया आत्मविश्वास जगा है। और ये आत्मविश्वास जो जगा है वो 7 साल के अंदर
इस समय पे जब मोदी जी की सरकार आई, जब देश में लोकतंत्र पर भरोसा हिलने लगा था, पूरा देश सोचता था कि हमारी मल्टी पार्टी डेमोक्रेटिक सिस्टम फेल कर गई है क्या, डिलीवर कर पाएगी क्या, 7 साल में ये भरोसा बढ़ा है। और मैं मानता हूँ नरेंद्र मोदी सरकार की सबसे बड़ी उपलब्धि यह है कि 130 करोड़ के देश का लोकतंत्र पर, हमारी मल्टी पार्टी डेमोक्रेटिक सिस्टम पर, पार्लियामेंट्री डेमोक्रेटिक सिस्टम पर भरोसा बढ़ाने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है, ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। दूसरा काम किया है उन्होंने, अर्थतंत्र का दायरा बढ़ा है। मुझे मालूम है मैं जो बोल रहा हूँ इस पर बहुत सारी टिप्पणियां होने वाली है, मगर मैं तो बोलता हूँ धड़ल्ले से, मुझे टिप्पणियों से डर नहीं लगता है कभी भी। देश के अर्थतंत्र का दायरा बढ़ा है, जैसे 130 करोड़ की आबादी में 60 करोड़ लोग ऐसे थे जिसको देश के अर्थतंत्र के साथ कोई जुड़ाव ही नहीं था, थे तो हमारे ही देश के नागरिक, मगर 60 करोड़ लोग ऐसे थे जिनके पूरे परिवार में एक बैंक अकाउंट नहीं था, 60 करोड़ लोग ऐसे थे जो मानते थे कि नीतियां बन रही इसमें मेरा क्या है, उसको अपना स्टेक ही नहीं दिखाई पड़ता था। 60 करोड़ लोग ऐसे थे जो सोचते थे कि आजादी के बाद मुझे क्या मिला, मेरे जीवन स्तर को उठाने के लिए किसने क्या किया। आज भी मेरे घर में लाइट नहीं है, आज भी मेरे घर में टॉयलेट नहीं है, आज भी मेरे घर में बैंक अकाउंट नहीं है, आज भी मेरी हेल्थ की सुविधा नहीं है, आज भी मेरे खाने की सुविधा नहीं है, उसको क्या मिला, गैस का सिलेंडर भी नहीं था। ये 7 करोड़ लोगों को देश के अर्थतंत्र के साथ जोड़कर, देश के विकास के साथ जोड़ने का काम देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया। आप लोगों को शायद ये चीज का महत्व इतना मालूम है या नहीं है मालूम नहीं, मगर मैं तो सार्वजनिक जीवन में काम करता हूं, मुझे मालूम है। एक व्यक्ति के घर में जब अंधेरा होता है, एक व्यक्ति का घर खाना पकाने के कारण पूरे धुएं से भर जाता है, एक माँ और एक बेटी को टॉयलेट घर में न हो तो किस प्रकार से जिंदगी जीनी पड़ती है, इसके घर में पंखा भी नहीं है, इसके घर में बीमारी आ जाए तो पूरे साल की तनख्वाह उसकी खत्म हो जाती है। इस परिस्थिति में जो जीवन जी रहे थे उनके जीवन के अंदर परिवर्तन लाने का काम किया है। आज देश के 13 करोड़ महिलाओं को गैस का सिलेंडर पहुंचाने का काम देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। 60 करोड़ लोगों को 5 लाख तक का, 60 करोड़ लोगों को 5 लाख तक का पूरा स्वास्थ्य का खर्चा आज भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार उठा रही। हर घर में टॉयलेट पहुंचा है, 2022 दिसंबर तक हर व्यक्ति को घर पहुंचाने का हम काम करने वाले हैं। हर घर में लाइट पहुंचाइए, हर घर में छोटा सा ही सही मगर एक लट्टू पहुंचाने का काम, बल्ब पहुंचाने का काम ये भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने किया है। मित्रों, इसके जीवन में परिवर्तन आया है, इसके घर में बैंक अकाउंट पहुंचा है, उसकी जो बेनिफिट की सारी स्कीमें थी कोई बिचौलिया खा जाता था, आज एक विधवा को 600 रुपया या 1500 रुपया जो मिल रहा है, अलग अलग राज्य में अलग अलग मिल रहा है, वो सीधा इसके बैंक अकाउंट में जा रहा है। एक वृद्ध को वृद्ध पेंशन मिल रहा है, वो सीधा इसके बैंक अकाउंट में जा रहा है, बीच में कोई बिचौलिया नहीं आता है। प्रधानमंत्री जी किसान को सहायता करते हैं तो सीधा इसके बैंक अकाउंट में जा रहा है। आज वो फील कर रहा है कि हाँ, इस देश के विकास में मेरे की भी जगह है। और आप लोगों की दृष्टि से मैं देखूं तो क्या एक बात बताइए भाई, हर घर में पीने का पानी पहुंचने से जीडीपी बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा? 13 करोड़ लोगों के घर में गैस पहुंचाने से किसी जीडीपी बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा? इतने सारे घर टॉयलेट कंस्ट्रक्ट करने से अर्थनीति को गति मिले, अर्थतंत्र को गति मिलेगी या नहीं मिलेगी? 60 करोड़ लोग बैंक से जुड़ने के कारण हमारी अर्थव्यवस्था का दायरा बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा? नरेंद्र मोदी जी ने 70 साल के बाद जीडीपी को मानवीय चेहरा देने का काम किया है और जीडीपी के कंट्रीब्यूशन के अंदर ये 60 करोड़ लोगों का इन्वॉल्वमेंट किया है। और आज वो सभी लोग एक आशा के साथ जी रहे हैं कि मुझे भी आगे बढ़ना है, मेरे घर में भी लाइट है, मेरे घर में भी टॉयलेट है, मेरे पास भी एक स्वास्थ्य का कार्ड है, मेरा बच्चा बीमार हो जाएगा तो मैं इसके सुधार कर पाऊंगा। मैं मानता हूं 7 साल का ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है। आप लोगों के अचीवमेंट के पैरामीटर्स जो है वो तो है ही,
मगर सबसे बड़ा अचीवमेंट ये है कि 60 करोड़ लोगों में जीने का भरोसा पैदा करने का काम, लोकतंत्र में भरोसा पैदा करने का काम इस देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। और मित्रों, ये 7 साल में ही कोरोना का कालखंड आए। लेनिन का एक बहुत प्रसिद्ध वाक्य है, कई बार दशकों तक कुछ नहीं होता है, कई बार दशकों तक कुछ नहीं होता है, लेकिन कुछ हफ्ते में ही दशक बीत जाते हैं। कोरोना ऐसा ही कालखंड था, सैकड़ों साल तक ऐसी महामारी मानवों ने नहीं देखी है। पृथ्वी पर ऐसी महामारी नहीं आई है, पूरी दुनिया को झंझोड़ कर रखी। और उस वक्त सबके मन में एक बहुत बड़ी परेशानी थी, सबके मन में एक चिंता भी थी कि भारत इस महामारी को किस प्रकार से निपटेगा। हमारा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर दुनिया के कंपैरिजन में इतना अच्छा नहीं था। पहले हमारे यहाँ कोरोना को टेस्ट करने के लिए एक ही लेबोरेटरी थी, आईसीयू बेड भी इतने नहीं थे, ऑक्सीजन सिलेंडर्स भी इतने नहीं थे। पूरी व्यवस्था का आकलन करें तो 130 करोड़ के आबादी को कोरोना के दिक्कत से बाहर निकालना बहुत बड़ी समस्या थी, बहुत बड़ी, जिसको हम आज विजुलाइज नहीं कर सकते क्योंकि हम करीब करीब बाहर निकल चुके हैं। मगर मैं खुद परेशानी में था कि कैसे निपटेंगे इस चीज को। परंतु आज पीछे मुड़कर देखते हैं तो एक व्यक्ति के करिश्माई नेतृत्व और समय पर लिए गए उचित फैसलों के कारण देश कोरोना से लगभग बाहर आकर आज यहाँ पर खड़ा है। मैं मानता हूँ नरेंद्र मोदी सरकार की ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। पूरी दुनिया में कोरोना के खिलाफ जो लड़ाई लड़ी वो सरकारें लड़ी हैं, एकमात्र देश ऐसा भारत ऐसा देश है जिसमें सरकारें तो लड़ी, परंतु साथ में 130 करोड़ लोग भी कोरोना के खिलाफ लड़ाई लड़े, इसी के कारण आज हम बाहर आए। क्या आप कल्पना कर सकते हैं, कानून की दृष्टि से कर्फ्यू न डालने के बावजूद भी कोई देश का एक प्रधानमंत्री कहे कि आज स्वयं डिसिप्लिन रखकर, स्वयं शिस्त रखकर हम किसी ने घर के बाहर नहीं निकलना है, आज जनता कर्फ्यू है। पुलिस का कर्फ्यू तो सुना था, मगर जनता कर्फ्यू पहली बार दुनिया ने नाम सुना, और देश में कहीं पर भी एक बच्चा भी रोड पर बाहर नहीं आया। ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। जब उन्होंने कहा कि हम कोरोना की लड़ाई के लिए जो लड़ रहे हैं उनका स्वागत करें, सम्मान करें, उनके लिए एक दिया जलाए, कोई घर का देश ऐसा नहीं था जहां मोमबत्ती या दिया नहीं जला था। ये जो इन्वॉल्वमेंट लाया, इसके कारण हम इसके खिलाफ बहुत अच्छे से लड़ पाए। और मैं आपको एक बात निश्चित बताना चाहता हूं, जब दूसरी लहर आई तब ऑक्सीजन का जो संकट था वो उससे पार आना अमानवीय था। 1500 मैट्रिक टन की हमारी उत्पादन क्षमता के सामने 15000 मैट्रिक टन की रिक्वायरमेंट हुई थी। 10 दिन के अंदर दुनिया भर के अंदर से क्रायोजेनिक सिलेंडरों को लाना, सारा इंडस्ट्रियल ऑक्सीजन का उत्पादन बंद करना, दुनिया भर में से ऑक्सीजन भी लाना, उसको भरकर रेलवे से भेजना, सेना के हवाई जहाजों से भेजना, इसका ऑडिट करना, वेस्ट बंद करना, कितने सारे कदम एक 10 दिन के अंदर उठाकर 10 दिन के अंदर ही भारत ऑक्सीजन के संकट से बाहर आया और आज हम बहुत अच्छे तरीके से दुनिया के सामने खड़े हैं। मित्रों, ये बहुत बड़ा, एक प्रकार से जैसे कहे कि बहुत बड़ा अचीवमेंट है। और वैक्सीनेशन, 130 करोड़ के देश को वैक्सीनेशन की प्रक्रिया बनाना भी बहुत दिक्कत होती। आज हमारी कोविन ऐप, आपने 2 वैक्सीन लिए तो आपके मोबाइल पर सर्टिफिकेट आ जाएगा कि आपका वैक्सीनेशन पूरा हो गया है। दुनिया भर में कहीं पर भी ऐसी व्यवस्था नहीं है, एक गरीब से गरीब मजदूर के मोबाइल पर भी वो वैक्सीनेटेड है इसका सर्टिफिकेट पहुंच जाता है और रजिस्टर भी हो जाता है कि आपका वैक्सीनेशन समाप्त है। और एकदम जिसको कहते कहीं हो हल्ला नहीं, सब लोग लाइन में खड़े रहें, सोशल डिस्टेंस के साथ खड़े रहें, वैक्सीन ले रहे हैं, बाद में आधा घंटा ठहर भी रहे हैं, चाय कॉफ़ी पी रहे हैं और घर पे जा रहे हैं। आज 130 करोड़ से ज़्यादा डोज लग गए हैं, 155 करोड़ डोज। ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है। और आज
हम इसी के कारण अपने आप को सलामत महसूस करें, इसी के कारण हम अपने आप को सुरक्षित महसूस करें। और जो अर्थतंत्र में गति बढ़ने का जिक्र उदय शंकर जी कर रहे थे, इसका मूल कारण ये है कि हम सुरक्षित हैं, हम वैक्सीनेटेड हैं, वरना अर्थतंत्र के अंदर गति आने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। इसका दूसरा कारण है कि देश भर के, एक पहले मैं एक और बात बता दूं, देश भर के 80 करोड़ लोगों को, ये शायद इस प्रकार की मीटिंग में बैठे हुए हम लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण बात नहीं होती, इस पर हमारा ध्यान भी नहीं होता, मगर डे टू डे जो रोजगारी प्राप्त कर कर खाते हैं, जब 2 साल लगभग लगभग सब कुछ बंद रहा, 1.5 साल सब कुछ बंद रहा, वो खाएगा क्या? एक ऑटो रिक्शा वाला क्या खाएगा? एक ठेला लगाने वाला क्या खाएगा? एक बंद फैक्ट्री का मजदूर क्या खाएगा? बहुत बड़ी समस्या थी मित्रों। 2.25 साल तक 80 करोड़ लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रति व्यक्ति हर महीना 5 किलो अनाज देने का काम भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने किया है, जिसके कारण 80 करोड़ लोगों में ना भूख थी ना अनरेस्ट था। बहुत बड़ा काम है, 80 करोड़ लोगों को 2.25 साल तक फ्री ऑफ कॉस्ट अनाज दुनिया में कहीं नहीं दिया गया, जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने। मित्रों, कोरोना का अर्थतंत्र पर बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा है। इसको निपटने के लिए दुनिया भर में कई सारी चीजें हुई भी हैं और हमारे देश में भी कई सारी चीजें हुई। जब कोरोना का कालखंड था, सारी चीजें बंद थी, तब मोदी जी ने इस देश के नीतियों को बनाने के लिए, नीतियों में सुधार के लिए ढेर सारे काम किए। कई सारे देशों ने $1 trillion के पैकेज भी घोषित किए और कई सारे उपाय किए। हमने सप्लाई साइड में सुधार करने के लिए आत्मनिर्भर भारत पैकेज 1, 2, 3 और 4 के अंतर्गत ढेर सारे काम किए और इसी के कारण आज विश्व में सबसे तेजी से कोरोना की इफेक्ट से उभरने वाला अर्थतंत्र कोई है तो हमारा हिंदुस्तान का अर्थतंत्र है, भारत का अर्थतंत्र है। और हम तेजी के साथ कोरोना की सारी इफेक्ट को साइड पर करते हुए प्री कोरोना स्टेज पर पहुंच चुके हैं। ढेर सारे फैसले इसी समय के दौरान लिए गए। PLI स्कीम लगभग 13 क्षेत्रों के अंदर आई, सेमीकंडक्टर का अभी अभी घोषणा किया है और PLI स्कीम के तहत लगभग 2 लाख करोड़ के प्रोत्साहन भी दिए। माइनिंग के अंदर ढेर सारे सुधार किए, कैप्टिव और नॉन कैप्टिव खदानों को के बीच का अंतर दूर कर दिया, खनिज का सूचकांक विकसित करने का काम किया, स्टैम्प्स फीस का रेशनलाइजेशन किया, कोयला में भी गैर विद्युत उपभोक्ताओं के लिए नीलामी का जो मूल्य था उसको कम करने का काम किया, नेशनल एसेट्स रिकंस्ट्रक्शन कंपनी की स्थापना हुई, लगभग 2 लाख करोड़ रुपया इसके लिए एक साइड पर रखा गया, नेशनल एसेट मोनिटाइजेशन पाइपलाइन की घोषणा की गई, रिट्रोस्पेक्टिव टैक्स को समाप्त कर दिया गया, दूर संचार के क्षेत्र में, टेलीफोन के क्षेत्र में भी पैकेज दिया गया, ढेर सारे डिफेंस में FDI को की सीमा को इसी कालखंड में 49% से बढ़ाकर 74% पर ले जाया गया, सिविल एविएशन के लिए भी MRO के लिए भारत हब बने इसके लिए ढेर सारी योजनाओं को लाया गया, नियम भी बदले गए, PPP माध्यम से अनेक विश्व स्तरीय एयरपोर्ट्स का फाउंडेशन स्टोन, कम से कम 4 को तो मैं जानता हूँ, इसी समय में रखा गया, एक एम्पावर्ड ग्रुप ऑफ सेक्रेटरी बनाकर फास्ट ट्रैक इन्वेस्टमेंट क्लियरेंस के लिए ग्रुप को एम्पावर करा गया, मतलब कैबिनेट के ही अधिकार दिए गए, प्रत्येक मंत्रालय में प्रोजेक्ट डेवलपमेंट सेल बनाने का काम किया गया, निवेश को आकर्षित करने वाले राज्यों के अंदर एक हेल्दी कंपटीशन खड़ी करने के लिए इनकी रैंकिंग की प्रक्रिया चालू की गई, अंतरिक्ष के अंदर भी प्राइवेट कंपनियों की भागीदारी सुनिश्चित की गई, ड्रोन के लिए भी पॉलिसी लाया गया, PPP मोड पर परमाणु ऊर्जा में रिएक्टर स्थापित करने के लिए भी पॉलिसी बनाई गई,
200 करोड़ रुपए तक की सरकारी खरीदी में से ग्लोबल टेंडर को समाप्त कर आत्मनिर्भर भारत, मतलब यहाँ की कंपनी को ही वो टेंडर मिल पाएगा। ये बहुत बड़ा नीतिगत सुधार है जिसमें हमारी मैन्युफैक्चरिंग को बहुत बड़ा फायदा होने वाला है। एमएसएमई की नई व्याख्या की गई, आईबीसी को संशोधित किया गया, एमएसएमई के लिए विशेष प्रकार की स्कीम घोषित की गई, और इसके कारण आज हम देख रहे हैं कि दुनिया के सभी इकोनॉमी का आप स्टडी करेंगे तो कोरोना की इफेक्ट से उभरने में भारत सबसे तेजी के साथ उभरकर बाहर आने वाला देश बना है। क्योंकि एक कालखंड के अंदर जब कोरोना चल रहा था तब इतने सारे पॉलिसी डिसीजन ले लिए गए और उस वक्त विजुलाइज किया गया था कि कोरोना के बाद जो स्थिति होगी उस वक्त पॉलिसी बनाने जाएंगे तो देर हो जाएगी। सारी पॉलिसी के अंदर परिवर्तन जो करना था वो कोरोना के कालखंड के अंदर ही हुआ, और जब कोरोना से बाहर आए तो हम विश्व के अंदर तैयार होकर अपने यहाँ इन्वेस्टमेंट के लिए, अपने यहाँ मैन्युफैक्चरिंग बढ़ाने के लिए, अपना एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए हम तैयार होकर खड़े। और इसी का कारण है कि आज हम जुलाई से सितंबर की 3 मास का जीडीपी 8.4 रहा है, और मैं मानता हूं कि शायद 21-22 में दुनिया में सबसे तेजी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था अगर कोई बनेगा तो भारत बनेगा, इसका मुझे पूरा भरोसा है। और अगर हम डबल डिजिट में भी पहुंचते हैं तो मुझे आश्चर्य नहीं होगा। मित्रों, ये जो परिवर्तन आया है, ये परिवर्तन समय समय पर जहां जहां जरूरत थी उसको हमने बदला है। बैंकरप्सी कोड के अंदर भी कोरोना के कारण इसकी इफेक्ट को 2 साल तक टाल दिया गया था। कई सारे हमने उचित समय पर उचित फैसले लिए, और इसके कारण लगभग 22 पैरामीटर है, इसमें से 19 में हम बहुत आगे निकल चुके हैं। इकोनॉमी के जो 22 पैरामीटर हैं वो उसमें से 19 में हम आगे निकल चुके, ये बताता है कि हम बहुत बेहतर स्थिति में आए हैं। मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा देने के लिए भी बहुत सारे कदम उठाए गए। सेवा का इंडेक्स, मतलब सर्विस का इंडेक्स भी हमारा प्री कोरोना स्टेज पर आ गया है, मैन्युफैक्चरिंग का इंडेक्स भी हमारा प्री कोरोना स्टेज पर आ गया है, और ये सब इतने सारे पैकेज, इतनी सारी रियायतें देने के बाद भी आज हमारी महंगाई मुद्रास्फीति 4 से 6 के बीच में रखने का जो हमारा लक्ष्य है, आज 4.5 पर हम खड़े हैं, उसको भी हमने बढ़ने नहीं दिया है। मैं मानता हूँ ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है। एक्सपोर्ट के अंदर आज लगभग पहले 7 महीने में 26% की इंक्रीज हम देख चुके हैं, और इंफ्रास्ट्रक्चर के डेवलपमेंट के लिए भी लगभग गत साल की तुलना में 34.5% की हम वृद्धि देख चुके हैं। जीएसटी का कलेक्शन पहले 13 महीनों में से 11 महीने 1.1 लाख करोड़ से ऊपर रहा है, तो प्री कोरोना स्टेज पर हम आ गए हैं। और डायरेक्ट टैक्स का कलेक्शन भी 8.15 लाख को हम क्रॉस कर चुके हैं। और मैंने जैसे कहा कि फिस्कल डेफिसिट को भी हमने कंट्रोल में रखा है। ढेर सारे क्षेत्रों के अंदर अब इन्वेस्टमेंट के लिए, ढेर सारे क्षेत्रों के अंदर बहुत बड़ा मौका भारत को मिलना है। उस वक्त फिक्की ने क्या करना है? क्या हम इसी प्रकार से, मतलब अच्छा ही चल रहा है फिक्की, मेरी कोई ऐसी टिप्पणी आप मत लीजिए, मगर सरकार की भी फिक्की से कोई अपेक्षा है। फिक्की क्या एक प्लेटफॉर्म बन सकता है? देश के आज के समय की जो जरूरियातें हैं, हमारी इंडस्ट्रीज और हमारा इन्वेस्टमेंट उस दिशा में जाए, इसके लिए फिक्की क्या प्लेटफॉर्म बन सकता है? आप सभी जानते हैं जब तक हम R&D में आगे नहीं बढ़ेंगे पैसा यहाँ नहीं आएगा। मैन्युफैक्चरिंग आप कर लेंगे चलिए, मगर जब तक R&D की सुविधा यहाँ नहीं बढ़ेगी, R&D में इन्वेस्ट नहीं होगा, इसके लिए सरकार के साथ मिलकर आप कोई नई शुरुआत कर सकते हैं क्या?
मैन्युफैक्चरिंग भी उस क्षेत्र में हो जो हमारे इंपोर्ट को कम करे। एक क्षेत्र में फिक्की कोई इनिशिएटिव ले सकती है क्या? मैन्युफैक्चरिंग बढ़ना अच्छी बात है, अपने आप में ही अच्छी बात है, मगर उस क्षेत्र में बढ़ता है मैन्युफैक्चरिंग कि जिससे हमारा इंपोर्ट कम होता है तो और अच्छी बात है। इसके लिए हम कोई फोकस काम कर सकते हैं, जैसे अभी सरकार ने सेमीकंडक्टर के लिए बहुत बड़ी निर्णय लिया है कैबिनेट, क्योंकि हम जानते हैं कि ये हमारा इंपोर्ट बिल बढ़ाता है, हमें निर्भर करता है, और आज हमारी स्थिति ऐसी नहीं है कि सेमीकंडक्टर के मामले में हम आत्मनिर्भर हैं। फिक्की ने अब तक जो परंपरागत आप काम कर रहे हैं वो अच्छा ही कर रहे हैं, इंडस्ट्री की दिक्कतों को सरकार के साथ पहुंचा रहे हैं, सरकार की पॉलिसी को इंडस्ट्री के साथ पास पहुंचा रहे हैं, और पॉलिसी मेकिंग में आपका एक बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन करने वाला रोल भी है, मगर अब समय आया है कि फिक्की ने कुछ एरिया सिलेक्ट कर वो एरिया के अंदर अपना रोल सुनिश्चित करना चाहिए। और अमृतकाल का जो समय है, मुझे अच्छा लगा उदय जी ने भी अमृतकाल के समय की बात करी है, तो आप लोगों तक भी अमृतकाल पहुंचा तो है। ये 25 साल हर भारतीय ने एक संकल्प लेकर हर क्षेत्र के अंदर भारत को दुनिया में प्रथम स्थान की दिशा में ले जाने के लिए संकल्प लेना चाहिए, और ये संकल्प हर भारतीय ले, इसके साथ साथ फिक्की जैसे संगठन भी ले, बहुत जरूरी। फिक्के ने अपने रोल को बदल कर देश की जरूरियात क्या है उसको कॉन्सेंट्रेट कर कंसोर्टियम, कुछ ग्रुप्स, कुछ बड़े इंडस्ट्रियल हाउस, इसको हम मोटिवेशन दे सकते हैं क्या? इसको मोटिवेट कर सकते हैं क्या? अगर ये होगा तो क्यूम्युलेटिव स्पीड के साथ हम दुनिया में हमारा स्थान सुनिश्चित करेंगे। करना तो है ही, आप मानकर चलिए, मैं तो बहुत आशावादी आदमी हूं, जब शताब्दी होगी हम होंगे या नहीं होंगे मैं बताता हूं, भारत दुनिया में बहुत ऊपर के स्थान पर होगा, इसमें कोई संशय न रखिए, दुनिया भी नहीं रखती है, आप भी मत रखिए, क्योंकि अभी जो फाउंडेशन डालने का काम हुआ है इसके पर बहुत बड़ी इमारत बनने ही वाली है। और ये मैं तो युवाओं को भी बहुत मिलता हूं, बहुत सारी कॉलेजों में जाता हूं संवाद कर, मैंने जो स्पार्क देखा है, जो सेल्फ कॉन्फिडेंस देखा है, मुझे बहुत अपने उज्जवल भविष्य पर बहुत भरोसा है। आज स्टार्टअप की स्थिति देखिए, 7 साल में कहां से कहां पहुंचे, आज दुनिया भर के स्टार्टअप में अपने स्टार्टअप ने स्थान बना दिया है भाई, तो मुझे तो विश्वास है हम आगे बढ़ने वाले हैं, मगर उसमें फिक्की जैसे संगठन क्या रोल कर सकते, एक बार बैठकर इस पर आप लोगों ने भी चिंता करनी पड़ी। सरकार ने इतना सारा करा, अपने आप जो होता है वो होगा, मगर उसको चैनलाइज कर सकते हैं क्या? उसको शेप दे सकते हैं क्या? देश की रिक्वायरमेंट के रास्ते पर उसको ले जा सकते हैं क्या? और ये ले जाने का काम फिक्की जैसे संगठन का है। मित्रों, मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि 7 साल में नरेंद्र मोदी जी ने देश की कई सारी वर्षों पुरानी समस्याओं का समाधान किया है। मुझे बताइए 2019 में जब सरकार चुनकर आई, किसको भरोसा था कि सरकार देश में से धारा 370 को हटा पाएगी? था किसी को भरोसा? देखते देखते खून का कतरा बहे बगर कश्मीर में से 370 को समाप्त करने का काम नरेंद्र मोदी सरकार, एक भी खून का कतरा बहे बगर राम जन्मभूमि जैसी जटिल समस्या को समाप्त कर दिया। हमारी डिफेंस फोर्सेस को मॉडर्नाइज करने के लिए, दुनिया के समकक्ष लाने के लिए ढेर सारे फैसले, ये कोई सार्वजनिक चर्चा का बहस का मुद्दा नहीं, मगर ढेर सारे फैसले लिए। इंटरनल सिक्योरिटी को सिक्योर करने के लिए ढेर सारे फैसले, वामपंथी उग्रवाद अपने आप मानकर चलिए, एक बहुत कम क्षेत्रों में वामपंथी उग्रवाद अब बचा है। नई एजुकेशन पॉलिसी को आप स्टडी करोगे तो मालूम पड़ेगा कि इसके अंदर शताब्दी के वक्त भारत कहां होगा, इसकी नींव पड़ी है। हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर में ढेर सारे काम हुए, देश की 100 साल की पानी की रिक्वायरमेंट को ध्यान में रखकर जल नीति बनी है। एनवायरमेंट के मामले में आज पूरी दुनिया भारत का लोहा मानती है, और हमने सिर्फ भाषण नहीं किए हैं,
कुछ देशों ने भाषण जरूर किए, इनिशिएटिव जरूर लिए हैं भाषणों के माध्यम से, जमीन पर नहीं उतारा। हमने जमीन पर उतारने का काम भी नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में किया है कि पृथ्वी को बचाने में भी भारत का योगदान होगा। कोई भी क्षेत्र ऐसा नहीं है जहां पर इस 7 साल में आमूलचूल परिवर्तन किए। कोई सरकारें 50 साल चलती है तब 4-5 फैसला ऐसा होता है जो युग परिवर्तनकारी होता है। ये सरकार 5 साल चली और 50 से ज्यादा ऐसे फैसले लिए हैं जो युग परिवर्तनकारी। ये बहुत बड़ा अंतर है। और मोदी जी ने स्केल बदलने का काम किया है। पहले योजनाएं बनती थी कि 10,000 घरों का विद्युतीकरण होगा, मतलब 10,000 घर में इलेक्ट्रिसिटी पहुंचाएंगे, 1,00,000 घर में पहुंचाएंगे। हमने फैसला लिया हर घर में पहुंचाएंगे। पहले होता था कि इतने घरों में पीने का पानी, शुद्ध पीने का पानी, अब फैसला ले गया हर घर में पहुंचाएंगे, टॉयलेट हर घर में पहुंचाएंगे, स्वास्थ्य की सुविधाएं हर घर को पहुंचाएंगे। तो पूरे स्केल को बदलने का काम भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने किया है। मैं मानता हूं कि फिक्की ने भी अमृत काल के अंदर कुछ संकल्प लेने चाहिए और संकल्प को पूरा करने के लिए 25 साल का टाइम बाउंड रोड मैप भी बनाना चाहिए। सब अपने अपने तरीके से प्रगति करेंगे, डेवलपमेंट करेंगे, तो भी देश का डेवलपमेंट ही होना है। मगर देश की रिक्वायरमेंट जिस एरिया में है, जिस क्षेत्र में है, वहाँ अगर हम कुछ करते हैं तो हमारे देश के डेवलपमेंट की स्पीड बहुत ज़्यादा बढ़ेगी। और ये फिक्की बहुत अच्छे तरीके से कर सकता है, R&D के लिए भी बहुत अच्छे तरीके से फिक्की इनिशिएटिव ले सकता है। तो मैं मानता हूँ इतने सारे सुधार होने के बाद, इतना अनुकूल वातावरण बनने के बाद, अगर फिक्की और सारे इंडस्ट्री जगत के लोग साथ में आए, ऐसे और संगठनों को फिक्की साथ में ले, एक अम्ब्रेला ऑर्गेनाइजेशन बने और कुछ कॉन्क्रीट डिसीजन लेकर 25 साल का रोड मैप बनाकर 25 साल के बाद भारत की इंडस्ट्री कहाँ होगी, भारत का ट्रेड कहाँ होगा, भारत की रोजगारी कहाँ होगी, ये तीनों क्षेत्र के लक्ष्यांक नक्की करने चाहिए, तय करने चाहिए और सफलतापूर्वक उसको पारित भी करने चाहिए। आप लोगों ने आज मुझे यहाँ बुलाया, मेरी बात रखने का मौका दिया, इसलिए बहुत हृदय से मैं धन्यवाद करता हूँ। और मुझे आशा है कि आज मैंने कुछ छोटी 1-2 सुझाव दिए हैं, फिक्की इस पर कुछ कॉन्क्रीट करेगी और देश के विकास में हम सब मिलकर $5 ट्रिलियन की इकोनॉमी का जो अपना स्वप्न है, आत्मनिर्भर भारत का स्वप्न है, वो पूरा करेंगे और मोदी जी के नेतृत्व में दुनिया में अपना स्थान सुनिश्चित करेंगे। वंदे मातरम। धन्यवाद माननीय मंत्री महोदय श्री अमित शाह जी, आपके उल्लेखनीय संबोधन ने हम सब में एक नया जोश भर दिया है। थैंक यू ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर शेयरिंग द वेरियस इनिशिएटिव्स टेकन बाय योर गवर्नमेंट टू अपलिफ्ट द कॉमन मैन एंड द इकोनॉमी इन अनप्रेसिडेंटेड टाइम्स। लेडीज एंड जेंटलमैन, आई वुड लाइक टू नाउ इन्वाइट श्री संजीव मेहता, प्रेसिडेंट इलेक्ट फिक्की, requesting him to make his concluding remarks and kindly propose a vote of thanks. Shri Amit Shah ji, Honorable Minister for Home Affairs, Shri Uday Shankar, President Fiki, dignitaries, colleagues from industry, ladies and gentlemen, good morning and namaskar. It is my absolute honor to propose a vote of thanks to Honorable Home Minister Amit Shah ji. We are highly grateful to you for gracing FICCI's 94th AGM. Your commitment and dedication to our nation's well-being and prosperity has always been inspirational and needs to be applauded. As we come to the end of 21, we are conscious that the pandemic has not ended, but there is a renewed sense of hope and confidence. And this has been possible primarily due to the massive and meticulous vaccination drive by the government. In less than a year, India has been able to achieve the formidable task of vaccinating completely over half of the eligible population. Given the size of our country's population, this indeed is no small feat. And we would like to congratulate and thank our Pradhan Mantri ji and the government for this effort.
Today, our economy is on the path to recovery. And there are various indicators, from tax collection numbers to exports to FDI, which are on the right trajectory. The government, we do appreciate, Mantriji, is laying the foundation. The structural reforms, policy stability, tax reduction have been directed towards increasing countries' competitiveness and driving growth. There is huge optimism in the country. The growth of tax collection in the first 7 months of this fiscal year of about 30% as compared to the same period in 2019 can be attributed to the success of major reforms like GST, increased formalization of economy, and also steps taken to plug the revenue losses. We support and laud these efforts. This epidemic has accelerated the nation's digital journey and provided it the much-needed impetus. It moved us from a state of theoretical debate on whether it will work or not to real hands-on experience. We should leverage this momentum to make a fundamental shift in quality of education and healthcare, in creating new business models, which in turn would create jobs, bring technology to agriculture, manufacturing, management of environment, and in governance to usher efficiency and transparency. As a country, we can leapfrog and become world leaders in precision and advanced manufacturing, fintech, harnessing data analytics and AI for advanced scientific research and deployment at scale in our country. We should protect privacy, but we should treat data as a national asset. At FICCI, we will work with the government to harness this massive opportunity. We are also acutely conscious of the challenges that face us as a country. One of them is to reinvigorate manufacturing and construction sector in the economy. These sectors have the potential to give the biggest lift to productivity and jobs growth, respectively. Importantly, India must position itself to be a bigger part of the global supply chain. We should focus on sectors where we have natural advantage or where we can create competitive advantage. The PLI schemes are a step in this right direction. Mr. Shah today has rightfully laid down his expectations from FICCI. He has said, we need to create a roadmap of how FICCI could partner with the government and lay down where India needs to focus on for the next 25 years. He has also rightly said, for us to compete on the world stage, we will have to compete on cost, quality, service, but as our Honorable Minister rightly articulated, it will have to be based on innovation. And for innovation, we need R&D. And this is where industry, academia, and the government can come together to create the ecosystem for giving India the edge to innovate and progress. Today, we are in a position of great responsibility as governments, businesses, and individuals today. Our Honorable Prime Minister has made some bold commitments at Glasgow. As businesses, we should renew and elevate our commitments to tackle climate change and dedicate the entire decade to concerted action. The window for limiting the rise in average global temperature is extremely narrow, and it will involve the efforts of all stakeholders to ensure we do not miss this opportunity to take decisive action. I think it's a moment for India to prove to the world that growth and alleviation of poverty can be done in a sustainable fashion. There are areas which I will keenly follow through during my tenure as FICCI's president next year. Sir, you also provided us as a good perspective on India's development, not just on the economic front, but also on enriching the lives of millions of Indians from a social perspective. You have also very clearly articulated that for India to progress, it will not have to be just the GDP, but very importantly, it will have to be inclusive growth.
On behalf of Vicky, sir, I would like to once again reiterate that we will continue to work with our membership for aligning industry's activities with the government's socio-economic development agenda and creating good practices within the industry. Before I close, I would like to thank and congratulate our President Uday Shankar for a wonderful year under very tough circumstances. And I also look forward to his support in the next year. I also thank all our colleagues in the FICCI Secretariat for the dedication and commitment in the year-round activities. I would also like to thank the members of the Presidium, all our past presidents, and very importantly, thank all of you for your presence at FICCI's AGM. It has been absolute pleasure to having you with us. Thank you and namaskar. Thank you, Mr. Sanjeev Mehta, for your concluding remarks and warm vote of thanks. Ladies and gentlemen, at this stage, I would like to invite all past presidents of FICCI to please join us on stage for a group photograph along with Honorable Minister Shri Amit Shahji.